टू एस 1000। ओ भाई, ये तो बहुत तेज है यार। तो पीछा करना मेरे बस की बात नहीं है। इट्स काइंड ऑफ रिस्की शिट। Look at that fat ass tire. Yeah, this is what I said. It's a quite risky shit. Oh, the beauty! ओए क्या आवाज है यार। ओह, what a machine! What a sexy machine! खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। ऑल राइट, तो भाई अपना S1000RR चला गया है। Now what I'm saying is, जब तक आपके खुद के बाइक पे अगर कंट्रोल ना होना तो ये जो हरकत मैं कर रहा हूँ ना वो करना मत। Alright, never try to race with these bikes. इनको आप रेस करके नहीं हरा सकते, आप उसको फॉलो कर सकते तो फॉलो कर सकते, बट रेस कभी मत करना, क्योंकि भाई ये एडवांस सुपर बाइक्स है। इनके जितनी स्पीड है ना उतनी इनके अच्छे इलेक्ट्रॉनिक्स भी है, उतने अच्छे ब्रेक्स भी है, तो वो नॉर्मल बाइक्स नहीं कर सकती। मेरी बाइक भी उतनी केपेबल नहीं है कि मैं उस बंदे को हराऊं या फिर उसको एकदम टेलिंग करूं, क्योंकि भाई वो बहुत फास्ट है। इनलाइन 4 है भाई, 1000 सीसी। कहाँ मैं इस 400 375 3 से मैं इसको कवर करूंगा, बट उसको चेस करना बहुत अच्छा लग रहा है इसीलिए मैं कर रहा हूँ। तो मैं यही बोलूंगा लोगों से कि भाई जब तक आपके बाइक पे कंट्रोल ना हो ना तब तक ये हरकत मत करना किसी भी सुपर बाइक को देख के।